कौन सी गाड़ी इस गड्ढे में गिरकर अपनी जान दे देगी? चलो देखते हैं। मुझे लगता है कि यही गाड़ी होगी, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती मां और लिख। हाँ, इसका तो बुरा हाल हो गया है। कौन सी गाड़ी इस गड्ढे में गिरकर अपनी जान दे देगी? चलो देखते हैं। मुझे लगता है कि यही गाड़ी होगी, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती मां और लिख। हाँ, इसका तो बुरा हाल हो गया है।